अगर अपने दोस्तों और लड़कियों के बीच में रौला जमाना है तो ये कीवर्ड आपके लिए ही बना है। ये कीवर्ड देखने में ऐसा लगता है कि फ्यूचर की टेक्नोलॉजी आज आपके हाथ में आ गई हो। सोचिए अगर आपका कीवर्ड हवा में दिखाई दे और टेबल पर टाइप करे। यह है वायरलेस प्रोजेक्शन वर्चुअल ब्लूटूथ लेजर कीबोर्ड। बस इसे ऑन करो और किसी भी सरफेस का लेजर कीवर्ड दिखाई देगा। ब्लूटूथ से स्मार्टफोन, लैपटॉप और टैबलेट से आसानी से कनेक्ट हो जाता है। इसका कॉम्पैक्ट डिजाइन और फ्यूचरिस्टिक लुक इसे बेहद खास बनाता है। इसके वेट की बात करें तो यह सिर्फ 136 ग्राम है, मतलब कहीं भी कैरी कर सकते हो। लेकिन प्राइस की बात करें तो 6,929 रूपए में है। इसे छोटे मोटे लोग खरीद भी नहीं सकते। कमेंट में बताएं आप खरीद रहे हैं या नहीं।